हेलो दोस्तों, मैं आप लोग को इस वीडियो में एक HP 205 ऑल इन वन के बारे में बताऊंगा कि जो कि आपके इसमें क्या क्या अपग्रेड कर सकते हैं। जैसे कि मैं इसमें SSD और रैम अपग्रेड करने वाला हूं। ये देखिए WD ब्लू SA510 500 GB का SSD लगाने वाला हूं, 2.5 इंच का साटा। और इसमें रैम अपग्रेड करने का क्या है ऑप्शन, और आपको किस तरीके से ये ओपन कर सकते हैं तो ये सब मैं दिखाऊंगा। और किस तरीके से सिमोस बैटरी इसमें चेंज कर सकते हैं आप लोग। तो इसमें ज़्यादा करके कुछ है नहीं, स्क्रू भी नहीं है, ये स्क्रू नहीं है, ये लॉक है एक। और जैसे कि यहाँ पे दिखता है कि किसी किसी रबर के नीचे स्क्रू रहता है, किसी किसी ऑल इन वन के, लेकिन इसमें नहीं। सिर्फ ये दो स्क्रू है और दोनों स्क्रू भी नहीं है, वो एक लॉक है। एक जैसा थोड़ा सा ऐसा पुश करेंगे, ये देखिए इस तरीके से ऐसा करेंगे तो ऑटोमेटिक वो लॉक निकल जाएगा। ये दो है, बाकी सब प्लास्टिक का लॉक लगा हुआ है, तो आप लोग कर सकते हैं उसको। ये देखिए ऐसा थोड़ा सा, ऐसा जैसा स्क्रू खोलते ना आप, उसी तरीके से इसको भी थोड़ा सा मूव करेंगे और ये लॉक ओपन हो जाएगा और आसानी से आप लोग कर सकते हैं। ये देखिए ये है HP 205G1 ऑल इन वन बिजनेस PC है। तो इसको इस तरीके से आप लोग ओपन कर सकते हैं। और इसमें देखेंगे हम लोग को SSD लगाने का ऑप्शन किधर है, और रैम का स्लॉट कितना है, रैम कौन सा लगेगा, DDR3 DDR4 कौन सा देखते। ये देखिए इसको पकड़ के ऐसा थोड़ा सा प्रेस करेंगे, ये लॉक ओपन हुआ। जब तक लॉक ओपन नहीं होता है तब तक ऐसा मूव करेंगे, ऐसा थोड़ा सा आवाज आएगा। ये देखिए लॉक निकल गया। अभी ये साइड का भी ऐसे कर लेते हैं। ये स्क्रू निकलेगा नहीं, जैसे कि लॉक थोड़ा सा ऊपर हो जाए। ये देखिए ये भी ओपन हो गया इधर भी, तो ये स्क्रू निकलेगा नहीं, ऐसा लॉक के लिए है ये। और बाकी इसमें कुछ नहीं है, कोई प्लास्टिक का टूल्स है आपके पास अगर, तो इस तरीके से आप ओपन कर सकते हैं इसको। और आपके पास अगर जैसा कि इसमें 3.5 साटा ऐसे हार्ड ड्राइव लगा हुआ है, जैसा डेस्कटॉप में बड़ा वाला हार्ड ड्राइव लगता है उस तरीके का हार्ड ड्राइव लगा हुआ है। आप चाहते हैं कि आप DVD राइटर की जगह पे इसको लगा दे तो कैडी की ज़रूरत पड़ेगी आपको। एक कैडी ले लेंगे मार्केट से और उसमें ये 2.5 साटा SSD लगा के इंस्टॉल कर सकते हैं इसमें। लेकिन मैं इसमें कैडी नहीं करूँगा क्योंकि मुझे DVD राइटर की ज़रूरत है, और हार्ड ड्राइव कोई काम का है नहीं, मतलब स्लो चल रहा है बहुत, इसके लिए हम लोग चेंज कर रहे हैं। तो हार्ड ड्राइव की जगह ही SSD रिप्लेस करेंगे, कैडी वेडी नहीं खरीदने जाएंगे। आपको अगर चाहिए कि हार्ड ड्राइव भी चाहिए हमको और SSD भी चाहिए तो दोनों ऑप्शन है इसमें, लेकिन DVD राइटर को निकालना पड़ेगा फिर। ये देखिए कुछ इस तरीके से इसको रिमूव करेंगे। सब लॉक ही है, बाकी कुछ है नहीं इसमें। ये देखिए ये देखिए आसानी से ये ओपन हो गया। अभी इसमें कुछ है नहीं। इसी तरीके से हम लोग फिट भी कर देंगे। ये देखिए हार्ड ड्राइव यहाँ पे लगी हुई है, यहाँ पे मदरबोर्ड है, यहाँ पे मदरबोर्ड है और ये अपना हार्ड ड्राइव है। अभी हम लोग यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे बड़ा वाला हार्ड ड्राइव लगा हुआ है, तो इसको हम लोग किस तरीके से कर सकते हैं। जैसे डुअल टेप करके आता है, दोनों साइड चिपकता है, तो आप लोग ऐसा करके इसको चिपका सकते हैं क्योंकि इसमें कहीं पे भी स्क्रू लगाने का जगह नहीं है। और SSD इतना वेट नहीं होता है इसका ज़्यादा,
कि कुछ प्रॉब्लम आएगा। आप लोग इसको टेप पे भी चिपका सकते हैं। मैं भी यहाँ पे टेप पे चिपका दूंगा, क्योंकि यहाँ पे कुछ जगह नहीं है स्क्रू से टाइट करने के लिए एसएसडी को। दिखाते हैं, अभी ओपन कर रहे हैं। शायद जो मैं स्क्रू खोल रहा हूँ कौन सा, इसमें शायद एक ही स्क्रू ओपन करना रहता है। ये जो साटा केबल निकाल रहा हूँ, ये केबल निकलेगा नहीं, शायद ऐसा निकलेगा नहीं। ये स्क्रू ओपन नहीं करना है, मैंने ओपन करने की कोशिश किया था, ये सब पीछे साइड मूव हो जाता है। ऐसा फर्स्ट टाइम ओपन करते हैं तो पता नहीं रहता है ना कि ये ओपन कैसा होगा। ठीक है, मैं अभी ओपन नहीं करता हूँ इसको, और देख लेते हैं हम लोग किस तरीके से मूव होगा, किस तरीके से इसको ओपन कर सकते हैं हम लोग। एक स्क्रू आगे साइड का जो मैंने ओपन किया उसको ओपन करेंगे, ये देखिए इस तरीके का, और इस पे सिंबल भी बनाया और इसको मैंने सिंबल को मैंने देखा नहीं कि इस तरीके से ऐसा इसको पीछे साइड की पुश करेंगे तो आ जाएगा। ये देखिए कुछ इस तरीके का है, और ये देखिए ये मार्क दिया हुआ, मार्क मैंने देखा नहीं इसको, और इस तरीके से इसको निकाल सकते हैं। देखिए हार्ड ड्राइव के बाजू में एसएसडी भी वो डीवीडी राइटर भी लगा हुआ है, आप लोग कैडी लगा सकते हैं उसके जगह पे, लेकिन मैं इसके जगह पे ही टेप लगा के काम चला लूंगा। देखिए 4 स्क्रू पे फिट है। ये हार्ड ड्राइव अपना डेस्कटॉप वाला है, 3.5 साटा। बट इसमें अगर एसएसडी लगा रहे हैं और आपके पास डुअल टिप होना ज़रूरी है, चिपकना ज़रूरी है, क्योंकि वहाँ पे आप लोग जिस तरीके का इंटरफेस उसका साटा इंटरफेस है ना बड़ी वाली हार्ड ड्राइव का, उसी तरीके से इसमें भी फिट होना चाहिए। ये देखिए इस तरीके से था, और उसका इंटरफेस देख लेंगे ये कनेक्ट कहाँ पे होगा। ये ऐसे कनेक्ट होगा, ये देखिए इस तरीके से। पहले चेक कर लेंगे हम लोग का किधर फिट हो रहा है, इंटरफेस कनेक्ट कहाँ पे हो रहा है। यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगा, तो इसके लिए यहीं पे हम लोग डुअल टेप से चिपका देंगे ये हार्ड ड्राइव को। इसमें देख रहा था कि स्क्रू लग रहा है कि नहीं लग रहा है यहाँ पे, तो स्क्रू लगाने का कोई चांस नहीं बन रहा है, तो इसके लिए हम लोग डुअल टेप से चिपका देंगे इसको। ये देखिए कुछ इस तरीके का टेप होना चाहिए आपके पास, दोनों साइड चिपकता हो। ये देखिए जिस तरीके से हम लोग हार्ड ड्राइव निकाले थे ना, उसी तरीके से आगे साइड पुश करेंगे और फिट हो जाएगा उसमें। फिट हो गया। अभी जो एक स्क्रू आगे साइड का निकाला था वो स्क्रू फिट कर देंगे। अभी मैं आप लोग को दिखा देता हूँ इसमें रैम रैम का स्लॉट कौन सा रैम लग रहा है, और सिमोस बैटरी कौन सी लग रही है। जैसे कि बहुत सारे ऑल इन वन में ऐसे आते हैं जिसमें एक वायर के मदद से इसमें कनेक्ट रहता है सिमोस बैटरी, और बहुत सारे में ऐसा आता है कि जैसे डेस्कटॉप में रहता है सिमोस बैटरी अलग से लगा देते, उस तरीके का है या वायर वाला है देख लेंगे हम लोग।
तो इस तरीके से आप लोग सिमोस बैटरी भी चेंज कर सकते हैं कि जैसे कि देख सकते हैं आप लोग बहुत ओल्ड ओल्ड सिस्टम हो गया तो सिमोस बैटरी भी इसका ख़त्म हो गया होगा, डेड हो गया होगा। तो आप लोग अगर आपका डेट टाइम अगर स्टेबल नहीं रहता है, चेंज होते रहता है, तो आप लोग सिमोस बैटरी उसको चेंज कर सकते हैं इस तरीके से। ये देखिए 2-3 स्क्रू है ओपन करने का। ये इस तरीके से इसका कवर ओपन करेंगे और यहाँ पे आप लोग को दिखाई दे रहा होगा कि यहाँ पे रैम स्लॉट 2 है, 2 रैम स्लॉट है। और सिमोस बैटरी भी आप लोग को दिख रहा होगा जैसे कि नॉर्मल एक डेस्कटॉप में लग जाता है, मार्केट में स्टेशनरी के शॉप पे भी मिल जाता है ऐसा डेस्कटॉप वाला। उनको बोल देने का कंप्यूटर को जो सिमोस बैटरी लगती है वो बैटरी चाहिए, तो इस तरीके का बैटरी दे देंगे वो लोग। ये देखिए इस तरीके से निकाल सकते हैं आप लोग, लगा सकते हैं, नॉर्मल है। इसमें रैम 2 स्लॉट हैं और इसमें जो रैम का कॉन्फ़िगरेशन है वो DDR3 1600 मेगाहर्ट्ज़ का है। DDR3 1600 मेगाहर्ट्ज़ सोडियम है, जैसा कि लैपटॉप में रैम लगता है। ये देखिए इस तरीके से रैम निकाल सकते हैं आप लोग। अगर नो डिस्प्ले का प्रॉब्लम आ रहा है तो रैम निकाल के साफ करके लगा सकते हैं। देखिए एक वाइट स्लॉट है, एक ब्लैक स्लॉट है और इसमें आपको रैम दिखा दे तो ये देखिए 4 GB DDR3 जैसे PC3 लिखा हुआ है वो DDR3 और ये 1600 मेगाहर्ट्ज़ का है जो यहाँ पे 1280S करके दिखा रहा है। यहाँ पे रैम स्लॉट 2 है, आप लोग रैम अपग्रेड कर सकते हैं। इस तरीके से रैम अपग्रेड कर सकते हैं, एक मार्केट से दूसरा मंगा सकते हैं, लगा सकते हैं। और सिमोस बैटरी कुछ इस तरीके से चेंज भी कर सकते हैं आप लोग। जैसे कि आप SSD लगा देते, ये देखिए मैंने एक सिमोस बैटरी दूसरा लिया और यहाँ पे लगा दिया क्योंकि इसमें भी सिमोस बैटरी का प्रॉब्लम था, बार बार डेट टाइम चेंज हो रहा था। जैसे कि मैंने इसमें SSD तो लगा दिया, हार्ड ड्राइव निकाल दिया। जैसे कि आप अगर लगा रहे तो आपका ऑपरेटिंग सिस्टम किस में है, हार्ड ड्राइव में है तो हार्ड ड्राइव पहले अपना डेटा कॉपी कर लेंगे, फिर SSD चेंज करेंगे, पहले डेटा कॉपी करेंगे, बाद में SSD लगाएंगे। SSD में लगाने के बाद आप लोग क्लोन कर सकते हैं या आप लोग डायरेक्ट विंडोज इंस्टॉल कर सकते हैं। विंडोज इंस्टॉल करके आप फिर आपका डेस्कटॉप ये ऑल इन वन चालू हो जाएगा। नहीं तो आप ऐसा सोच रहे हैं कि SSD लगा दिया अभी मेरा ऑल इन वन ओपन हो जाए, विंडोज ऑन नहीं हो रहा है, तो ऐसा सब प्रॉब्लम आ सकता है आपको। तो इसको SSD चेंज करने के लिए, रैम चेंज करने के लिए सबसे पहले आप अपने हार्ड ड्राइव का बैकअप ले लो। अगर SSD चेंज कर रहे हो तो हार्ड ड्राइव का बैकअप ले लो जो भी डेटा है, फिर उसके बाद विंडोज इंस्टॉल करना पड़ेगा SSD लगाने के बाद आपको। अब कुछ इस तरीके से इसको फिट भी कर देंगे। ये देखिए इसमें सब लॉक ही है। ये देखिए सब आगे साइड का सब फिट हो जा रहा है, पीछे साइड का थोड़ा सा नहीं फिट हो रहा है, तो उसको स्क्रू ड्राइवर से जब भी करेंगे ना, टाइट करेंगे उसको तो हो जाएगा वो भी। ये देखिए स्क्रू ड्राइवर से कर रहे हैं और तब तक फिट नहीं होगा जब तक स्क्रू ड्राइवर से उसको टाइट नहीं करेंगे। तो
ये देखिए फिट हो गया। इसको भी टाइट कर रहे तो ये भी फिट हो जाएगा अभी। ये देखिए ये भी हो गया। तो इस तरीके से आप लोग इसमें एसएसडी और रैम और सीमोस बैटरी आप लोग रिप्लेस कर सकते हैं। कैडी की मदद से आप एसएसडी भी लगा सकते हैं और फिर विंडोज इंस्टॉल कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।